come to Giorgio. हेलो ओ निंजे निंजे भोसड़ी के किलर की बोल रहा हूँ निंजे ओ निंजे निंजे ओए मलाई नमारे ओए मोती मार्छ ग झर्छ ल हेलो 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 भन्दा उतरेगा चुकी निंजे हेलो देख लूंगा तेरी माँ की भोसड़ी के किलर की लूं मैं भन्न निंजे आ जाई भोसड़ी के तुझे देख लूंगा मैं कोचिंग की घटिया वंश भाई तुम कोचिंग गए थे हैं वंश भाई कोचिंग गए थे ना वंश त्यो धर्यो त्यो नुब्रे हेलो आर्के धर जम वंश Enemies ahead! Excellent work. मेरे साथ आओ सामने बंदा है एक अपोजिट बिल्डिंग में आ जाओ नहीं दो बंदे नहीं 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 नहीं, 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 नहीं। मेरे पास एक है आ जाओ Marked a location. वेट चलो चलो घुसो ओ लेवल 1 का हेलमेट था ना इसके पास आ जाओ लेफ्ट से आ जाओ I need a gun. गन यूएमपी है ब्रो अभी तक तो गन तो नहीं मिली अल्टी साथ में रहो रोड क्रॉस करूं क्या मैं आजा No. I need a gun. I got supplies. I'm out. Need ammo. Thank you. I'm out. Need ammo. नहीं ब्रो आ जाओ इधर आ जाओ जाते हैं और ये बंदे देखते हैं ना किधर है हाँ इधर ही है बंदे दिखा ओ भाई आजा कोई नहीं आजा हल तो आजा नहीं बहुत दूर है उन्हें आजा ऊपर आजा हाँ इधर Enemies ahead. 85 पे हाँ वीएसएस Marked a location. रुक Marked a उसको दे दूँ मैं location. 1 सेकंड रुक उसको दे रहा हूँ मैं
खत्म, ये इसका। Enemies ahead! अभी एक बंदा इसके पीछे। I got supplies! आ जाओ, आगे चल रहे हैं अपन, आ जाओ। बंदा मेरे क्लोज। एक नॉक। अंदर आया। खत्म, ऑल डेड, ऑल डेड, ऑल डेड, ऑल डेड। Excellent work! M4 उठा रहा हूँ। अरे यार छूट गई M4। ठीक है ब्रो। रेड डॉट होना था मुझे। मैं उठा लेता हूँ कार 98। किधर है बोलो ब्रो? किधर हो आप? नंबर 3 है क्या आपका? 4 नंबर, ओके। क्या हुआ ब्रो, क्या हुआ भाई? बढ़िया खेला। अगर दूर है तो रहने दो, फिर अगर नहीं मिलती तो जाने दो। I got supplies! उधर भी है क्या? तो उधर ही उठा लेता हूँ मैं फिर आगे। फिर उनका 30 दे सकता हूँ, 30 कार 98 से रख लेता I हूँ। got supplies! हाँ 5 का होना मुझे, है 5 का उठा लेता हूँ। चलो ब्रो, 5 का 30 ड्रॉप किया, I got 30 ड्रॉप। supplies! कहाँ पे 5 का एमो? गार्डियन आ गया, आ जाओ। कितने किलो है सबके गिनो? हल्दो एक एक मेरे 2 3 4 5 6 किलो हो गए। चलो सही, अब देख। चलो लैग आया। अरे चलो ब्रिज क्रॉस करो, ब्रिज ब्लॉक लगाओ, ब्रिज ब्लॉक लगाओ जल्दी करो। तुम चलाओ। I got supplies! चलो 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 जल्दी चलो। ड्रॉप ड्रॉप पे चलते हैं। ओ यार ये क्या हो गया? ही कहा था भाई। ये समझ में नहीं आया अपने को। अबे मेरे पास हीलिंग 0 है, लिटरली एक भी हीलिंग नहीं है। आ जाओ, ले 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 लो, चल Excellent चल चल। work! चलो ब्रिज निकलो। ड्रॉप का डायरेक्शन क्या था? 150। Marked a location. ब्रिज के उस पर ही है। हाँ राइट से जाएंगे। राइट से नहीं, राइट से नको, राइट से वो बहुत गंदा ब्रिज कैंप रहता है। लेफ्ट से जाएंगे। फार्म पर मिल तो सकते, फार्म पर।
नहीं ब्रो, चले जाते हैं, वो ब्रिज जोन उस साइड ही बनेगा। हाँ एक बार जरा फान पे और यहाँ से लेके चल। Marked a location. बोट से जाएंगे बोल रहा हूँ। नहीं नहीं बोर्ड नीले पर नीले बोर्ड में अरे दिक्कत होती है यार आगे चल कर। हाँ वही ना, गाड़ी लेके निकल। नहीं यहाँ से देखिए यहाँ बंदे ढूंढना है। अच्छा बंदे ढूंढना है बोल रहे, ओके ओके। एक सेकंड वेट करके जोन का। नहीं बंदे मिलिट्री नोवा घुस जाएंगे बोल रहा हूँ, नोवा पे चले जाएंगे सीधा। कार की आवाज आ रही है मुझे, रुको धीरे करो। देखो स्कोप लगाओ। नहीं कोई भी नहीं है अभी तो नहीं दिखा। हाँ नहीं है, नहीं लो फटाफट यही रोक Marked a लो। location. आने वाले करेगा। हाँ ब्लू घर पे रुका। हाँ ब्लू करके रोक लो। अरे फर्स्ट एड ऐसे बता के हेलमेट डालता। मेरे पास भी जीरो है फर्स्ट एड। जीरो किसके बाद से मेरे से लो। जीरो किसके बाद से मेरे से लो। एक दे दो मुझे। नंबर बताओ आपका। नंबर वन। नंबर टू। हाँ लो साइड में आओ। लो मेरे पास आओ स्कल क्रशर के पास मेरे से ले लो ये। ये मेरे को ड्रॉप एम4 ड्रॉप चाहिए। देखो, ड्रॉप देखो। हाँ सामने गिर। आ जाओ चल, गाड़ी में आ जाओ। ब्रिज के उस पर है। अच्छा उस पर है, ओके। इसमें तो रिवर्स नहीं करेगा। मैं फ्यूल भर देता हूँ सामने गाड़ी से में। जोन देखो। सा, मैं सामने चेक करके आता हूँ 5 की गन मिले तो। वैसे मेरे पास भी फायर एम4 मिल जाए तो बढ़िया हो। निया बाइजन पड़ी है। मेरे ख्याल से जोन उस पर ही बनेगा, ऐसा दिख रहा है मेरे को। तो बोल के नहीं है, देखते हैं। मैंने फ्यूल भर रहा था गाड़ी में। क्या? सप्रेसर यार है इधर। I got supplies. सप्रेसर यार है। I got हाँ चाहिए। supplies. हाँ मुझे कुछ चाहिए, आ रहा हूँ। नोट अगला हूँ क्या। हाँ ला लो फिर ब्रो, ला लो, जगह है तो ला लो। नहीं लूटना है तो नो लूट सकते हैं जाके। नहीं अभी जोन के बाहर चला गया। ज्यादा आगे मत चले जाओ आप लोग, इधर से ही आ जाओ आप। Form up on me. I got supplies. ले गया। ओके ठीक है। फ्लैश शैडो। I got supplies. इधर रेड जोन है। ये फिर भी वेट करते हैं घरों पे। ओके ओके वेट कर, देखते हैं ब्रो, इतना एक जोन देख लेते हैं निकल। फिर तो फाइट ही लेना है ये जोन के बाद। फ्लेयर दो फ्लेयर मारे ये लोग। और 310 पे।
कहाँ जाना है? वेट करो, जोन का वेट करो, रुक जाओ जरा। जोन इस साइड है या उस साइड है देख लेते हैं पहले। हाँ वही तो, एक सेकंड वेट करो जोन का। हाँ अरे चीटर्स भी तो है ना, कहीं जाके लाइव देख के आ जाते साले। वो सर मारेंगे इनको पकड़ पकड़ के। जोन का भी तो पक्का कंफर्म नहीं हो रहा कहाँ है बनेगा। नहीं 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 नहीं, यही सही है अपना कंपाउंड और कर। ये लैग है, हॉल सही है। बहुत गंदा लैग है। शायद ब्रिज से बंदे आ रहे हो। नंबर 4 उस साइड जा भाई तू। सब इधर मत नंबर पहुंचो, 1। दो दो ब्लू बिल्डिंग चले जाओ। हाँ दो दो, हाँ नंबर 4 उस साइड जा। निंजा चूतिया मार रहा है भाई। हमारे बॉम्ब भी चल रही है। एक ही ग्रुप के क्या ये? फोर्स फ्रीज, फोर्स सनरूफ और निंजा, तीनों एक ही के क्या? मारेंगे रुको भाई, गन के सामने आया बस बंदा, कौन निंजा कौन क्या वो देखना ही नहीं कुछ भी। अरे अरे उस निंजा की एडी 1.12 की। हाँ 8.12। चूतिया। हाँ 1.12 1.35 ऐसे है कुछ। हाँ हाँ, फिर तो बहुत गंदा मारेंगे उनको। हाँ हाँ। अभी वेव वालों को मारा था पोजिशन की मैं। चलो जोन इस साइड ही है, चल गाड़ी निकल। तो वो चलो अपने वो वाले घर पकड़ेंगे अपने कल वाले। जैसे भी आपको बताओ आपके कौन सा घर है। चलो अरे किधर है रास्ता? आगे ले, थोड़ा आगे, पिप्पी घुमा। हाँ, चल निकल। और आगे ले, आगे ले। हाँ फिर घुमा। बढ़िया। थोड़ा रुकना है क्या? ब्रिज से भी बंदे आ सकते हैं भाई। क्या करना है? मैंने वो वाले घर पकड़ लेते हैं भाई जाके। बंदे ब्रिज से आएंगे नहीं, उनको पता होगा ब्रिज कैंप हो रहा होगा वो। और बोर्ड से तो आएंगे बंदे। हाँ बोट से तो पक्का आएंगे। लैग सा हुआ। ज्यादा बाहर मत रहो, अंदर रहो। एक काम करता हूँ, मैं शैक में जा रहा हूँ। हाँ वो पीछे से नहीं पड़ना बोल के, आप लोग घरों में से ही रहो कवर लेके। ज्यादा बंदे नहीं है, आराम से। अब तो घर मैं देख रहा हूँ पानी में, तो जाओ उधर। और बंदे दिखते मार्क कर देना जरूर जरूर। हाँ देख के रहो, तो ओपन मत रहो। नहीं ओपन तो कोई नहीं है, मैं तो बढ़िया छुपा हुआ हूँ। हाँ नहीं अगर उसको मैं बोल रहा पीछे की सारी पोजीशन देख रहा हूँ, आप आगे पानी वाले देख लो। हूँ। मैं नॉर्थ नॉर्थ से लेके 105 तक पूरा देख रहा हूँ ये वाला। और मैं साउथ ईस्ट से लेकर साउथ वेस्ट Enemies तक। ahead! दिखा दिखा दिखा, अच्छा दिखा। ड्रॉप है यहाँ। ब्रिज से गाड़ी आ रही, ब्रिज से गाड़ी आ रही, आने दो। रुक गए वो लोग ब्रिज पे। ड्रॉप कहाँ था? 280 पे। ब्रिज पर गाड़ी है क्या? टायर फोड़ूंगा मैंने अपनी गाड़ी के। बाहर। कहाँ है गाड़ी? है कहाँ? वैसे मेरे को दिख ही नहीं रही। Enemies ahead! ओके ओके ओके।
आ रहे वो लोग। फोर्स वाली लग रहा है मुझे, फोर्स वाली नहीं शायद। लोकेशन मत दो। बैठ जाओ अंदर। आनी वो तो गेट डरने की तो बात वही नहीं। आ गए आ गए आ गए। Marked a location. स्कोर नहीं है, स्कोर नहीं है शायद, कम है। बोट टैग है। ओ यार। कहाँ निकल गए? डैमेज तो बहुत दिया था यार उसने। डैमेज तो बहुत दिया था यार। कोई ना, पूरे 4 नहीं थे वो बंदे। हाँ पूरे 4 नहीं थे वो बंदे, 2-3 थे शायद। तेरह बंदे बचे हैं, मतलब 9 अपने अलावा। आवाज कम कर, कुछ आवाज कम कर। 2 मिनट कम कर ले पूरी यार, मैं सुना ही नहीं दे रहा बिल्कुल। जोन अपना है। स्टोर में आ जाओ। मैं शैक पे चल जा रहा हूँ, ठीक है। पीछे पीछे मुझे ऐसा दिखेगा, ऐसा कवर में आप हो, आ जाओ। जितना हो सके उतना पीछे आके फाइट लेते जाओ। राइट इसका। अच्छा 4 नंबर आप जहाँ पे हो ना, वो बहुत सही पोजीशन है। अरे अरे बंदे आगे बोर्ड से, Marked a location. Watch बंदे आ out. रहे बोर्ड से। राइट साइड, राइट साइड। कहाँ पे? अरे अरे अरे, चल क्रशर बहुत क्लोज बंदा है। बढ़िया। 2 बंदे हैं। एक और बचा, एक और बचा, लास्ट। ऑल डेड। ऑल डेड। नंबर 2 स्मोक डाल, अंदर आ। रुक जा रुक जा रुक जा, फटाफट रुक जा भाई। अरे मेरे को प्लस का साइन नहीं बता रहा। आ जाओ। अंदर आ, अंदर आ। बाकी मैंने डैमेज तो दिया ही था, इसलिए मैं किल करने आगे बढ़ा था भाई। अंदर आओ वापिस, अंदर आओ, तुम लूट मत करना। और हेल्थ लूट करो लो। फटाफट। नहीं लूट बाद में, पहले यहाँ बंदे देखेंगे अपन। लूट तो इतनी सफिशिएंट है कि लड़ लेंगे। ओम वगैरह 3 पे ही थी ओम। फोर्स प्रीत वगैरह ये लोग है ना, इन पे ओम थी। ओम उठा लेता मत। कोई तो ओम उठाओ। ये थे फोर्स वाले, चूती है दिमाग। पानी से आ रहे थे, पानी में तो पिटना ही था ना। मैं इस पे जाके आऊँ क्या? लेकिन फिर भी इन्होंने पानी से आकर भी थोड़ा अच्छा मतलब वो रखा। और मैंने पानी में देखा तो आ रही थी बोट। ड्रॉप ड्रॉप छोड़ो, पीछा नंबर 1। तो भाई पूरा शो हो रहा है वहां से, होकर पड़ेगी तेरे खतरनाक। पीछे आओ। एक फर्स्ट एड मेरे को दो, देगा कि कोई? 1 फर्स्ट देगा कोई मुझे? अरे मैं दूंगा, मैं दूंगा। आ जाओ ब्रो इधर मेरे साथ। आजा दे जल्दी दे भाई। चलो यहाँ ड्रॉप किया। पीछे पीछे को कार को फोन दे। वैसे मेरी भी डैमेज है। जोन आगे जाना है। लेफ्ट से चलते हैं, लेफ्ट से चलते हैं पूरा। हाँ वॉच लेफ्ट। टावर साइड चलते हैं। हाँ चारों साथ में रहो। अगर कोई मारेगा ना तो चारों एक साथ फायर कर देना। कवर देना, कवर, हाँ बिल्कुल। वॉच टावर पीछे बंदा आ जाते हैं। यार यहाँ थोड़ा ना हो सकता है बंदा। Marked a हाँ location. है। वही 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 वहां तो नहीं होगा, लेकिन एक बंदा उधर देखते रहो कॉन्स्टेंटली। वेल्डन वेल्डन कहाँ मारा?
ओ यार वॉच टावर वाला मारा, वॉच टावर वाला। आराम से, कोई नहीं। तो एक एक हाथ लगा दो, एक जन हाथ लगा दो, लास्ट बंदा है इनका। चार तो लगा लोगी। दो, एक सीन, जा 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 जल्दी में। दो लोग पुश कर दो, एक हाथ लगा दो। अरे हाथ लगाना भाई। अरे आप नहीं नहीं, अच्छा अच्छा आप आ रहे क्या? मैं कोई नहीं अरे कोई उसको नहीं। नॉक नॉक को किल करो, पेट के वहां वाले बंदे को। नॉक था वो बंदा सामने पेट पर। किल करो, मेरा किल नहीं मिला मुझे। मेरे को भी नहीं मिला किल, मैंने नॉक किया था। पूरे पूरे रिवाइव हो जाएंगे वो लोग। खिलाया मेरे को एक। मारो। वेल डन ब्रो। मिल गया, किल मिल ऑलरेडी है गया, ना। किल मिल गया। अरे मेरे पड़ी पड़ी। हेल्प दो कहाँ पे, फटाफट। कहाँ से सामने कहाँ की से? तरफ से। सामने से जहाँ ड्रॉप थे ना। अरे दो बंदे जो कार लेके गए थे ना अपने सामने से। वही दो बंदे हैं वो। हाँ राइट राइट, उधर ही, उधर थे उधर। इजीली चिकन है, आराम से कर रुक लो। जा। कहाँ पे है? Marked a location. दिख नहीं रहा उन्हें। Marked a location. Marked a location. अरे पड़ी उसको तो आगे। बंदा है कहाँ? नहीं नहीं पड़ी। देख लिया, हम उसको छोड़ दिया, अब उसकी मौत है अब। आप टेंशन मत लो। तो मेरे को बता दे, मैं मौत कर दूं उसकी। नहीं वो अपना 300 300 300। बस सब गया। मार्क कर यार भाई। दिख गया। एक जन पूरा लेफ्ट में चले जाओ, ये ब्लू घर का ना जाओ एक जन। वो लोग इधर से ही Enemies आएंगे। ahead. एक जन इधर आ जाओ। एक नॉक। तेरा किल कर रहा हूँ। कवर देना। वेल डन। ओपी।